نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة الحاجة أن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله شرور أنفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رواه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه عن ميمون القردي عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما رجل تزوج امرأة على ما قل من المهر أو كثر ليس في نفسه أن يؤدي إليها حقها لقي الله يوم القيامة وهو زان رواه الطبراني عن أبي سلمة رضي الله تعالى عنه قال سألت عائشة رضي الله تعالى عنها كم كان صداق النبي صلى الله عليه وسلم قالت كان صداقه لأزواجه ثنتي عشرة أوقية ونش رواه مسلم عن أم حبيبة رضي الله تعالى عنها أنها كانت تحت عبيد الله بن جحش
فمات بأرض الحبشة فزوجها النجاشي النبي صلى الله عليه وسلم وأمهرها عنه 4000 درهم وبعث بها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم مع شرحبيل بن حسنة رواه أبو داود والنسائي أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگوں اور عزیز بھائیوں، احکامات معاشرت اور معاملات کا بیان چل رہا تھا اور اس میں حقوق العباد کی ترتیب بیان ہو رہی تھی، جس میں یہ بات تھی کہ والدین کے ذمے اپنی اولاد کے کیا حق ہیں، والدین کی کیا ذمہ داری ہے اپنی اولاد کی تربیت پر، کس طرح انہیں اپنی اولاد کی تربیت کرنی ہے، کس طرح اپنی اولاد کے حقوق کو ادا کرنا ہے تاکہ آگے جب اولاد بڑی ہو تو وہ بھی والدین کے حقوق ادا کرے، جس طرح والدین کے ذمے اولاد کے حقوق کو ادا کرنا لازم اور ضروری ہے، اسی طرح اولاد کے ذمے بھی والدین کے حقوق کو ادا کرنا ضروری ہے. تو تفصیلی احکام احادیث مبارکہ کی روشنی میں ہمارے سامنے آئے کہ بچہ پیدا ہو تو اس کا کیا حق لگتا ہے، ساتویں دن اسے اس کے کیا کیا حق والدین کے ذمے دار ذمے ہیں، یعنی جب پیدا ہو تو اس کے سیدھے کان میں اذان، الٹے کان میں اقامت، پھر کسی بزرگ سے چھوارا وغیرہ چٹوا دینا، پھر جب 7 دن کا ہو جائے تو 7ویں دن اس کے بال موڑنا، بالوں کے وزن کے برابر چاندی صدقہ کرنا، اور ایک بکری یا 2 بکری ذبح کرنا، عقیقہ کرنا، اور نام رکھنا، اور ناموں میں بھی اچھا نام رکھنا، یہ سارے حق. پھر جب وہ بولنے سیکھے تو اسے سب سے پہلے کلمہ سکھائے، اور جب وہ 7 برس کا ہو جائے تو نماز کی تلقین کرے، 10 برس کا ہو جائے تو نماز نہ پڑھنے پر اس کو مارے، اس کی پٹائی کرے، اور اپنی اولادوں کے بستر علیحدہ کر دے، بچے بچیوں کے بستروں کو جدا کرے. یہ سارے احکامات احادیث مبارکہ کی روشنی میں ہمارے سامنے آئے، اور یہ حق ہیں، والدین کے ذمے ہیں کہ یہ اپنی اولاد کے یہ سارے حقوق ادا کریں، اور انہیں میں سے یہ تھا کہ ان کا نکاح کریں. بچے بچیاں جب بالغ ہو جائیں اور جوڑ کا رشتہ مل جائے تو ان کے نکاح کریں، جیسے پیچھے حدیث میں گزرا کہ اگر والدین نے نکاح کرنے میں کوتاہی کی، بلا ضرورت تاخیر کی، اور یہ جوان اولاد گناہوں میں مبتلا ہوئی تو اس کا وبال والدین پر بھی آئے گا، اور والدین سے بھی آخرت میں پوچھ ہوگی کہ تم نے ان کو حلال راستہ کیوں فراہم نہ کیا کہ یہ حرام کی طرف چلے گئے. تو انہی میں سے بات چل رہی تھی نکاح کے بیان میں، نکاح کس طرح ہونا چاہیے، نکاح میں کن کن باتوں کو دیکھنا چاہیے، والدین کی کیا ذمہ داری ہے اور جوان اولاد کی کیا ذمہ داری ہے، والد بیٹی سے کس طرح اجازت لے، اور بیٹی والد کی اجازت کے بغیر نکاح کر سکتی ہے نہیں کر سکتی. یہ احکامات الحمدللہ تفصیل سے گزرے. آج جو یہ احادیث مبارکہ پڑھی گئی ہے، سنن ابی داؤد، سنن ترمذی، سنن نسائی، سنن ابن ماجہ، یہ احادیث مبارکہ کی بڑی کتابیں ہیں، ان میں یہ خطبہ نکاح بیان کیا گیا ہے کہ ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صحابہ کرام کو یہ خطبہ سکھاتے کہ ضرورت کے موقع پر یہ خطبہ پڑھیں. یعنی جو کوئی بڑا کام کرنا ہو تو پہلے خطبہ ہو، پھر وہ عقد کیا جائے، یعنی عقد نکاح ہے تو خطبہ پڑھتے پھر عقد نکاح ہو جاتا. کوئی لین دین کا معاملہ ہوتا، شراکت کا معاملہ ہوتا تو پہلے خطبہ ہوتا پھر عقد شراکت کی جاتی، شرائط طے ہو جاتے.
तो जो बड़ा काम होता, अहम काम होता, तो वो खुदरे के साथ होता, ताकि अल्लाह ताला के अहकाम दोनों फरीकैन अपने सामने रखें और उन अहकाम की रोशनी में अपनी जिंदगी को गुजारें। तो ये खुतबा निकाह का खुलासा अर्ज करना है कि इस खुतबे में हमें क्या तालीम दी जा रही है। हम सब निकाह के खुतबे में अमूमन शिरकत करते हैं, तो इस खुतबे में हमें क्या तालीम दी जा रही है वो देखना है, और उस खुतबे की तालीम पर हम कितना अमल कर रहे हैं ये देखना है। हर एक हम में से अलहम्दुलिल्लाह ये कहता है कि भाई शादी की दावत में जाना है, मुसलमान का हक है, रिश्तेदार का हक है, शादी में शिरकत करनी है, भाई ज़रूर करनी है, इसका एहतमाम करता है, और फिर लेने देने के लिए भी सोचता है कि क्या देना चाहिए, किस तरह मैं इसके दूँ कि मेरा ये दोस्त या मेरा ये रिश्तेदार, मेरा ये अजीज राजी हो, नाराज़ ना हो, और किस तरह मैं शिरकत करूँ, कितनी देर पहले जाऊँ, ये सारी बातें सोचता है, मगर ये नहीं सोचता कि खुतबा निकाह में मुझे क्या अहकाम दिए जा रहे हैं। अल्लाह ताला ने अपने हबीब को और अल्लाह के हबीब ने सहाबा को ये खुतबा सिखाया, तो इस खुतबे में क्या अहकाम दिए जा रहे हैं, क्या पैगाम दिया जा रहा है, इसको देख रहे हैं। बहुत अहम अहकाम दिए जा रहे हैं, बहुत अहम पैगाम दिया जा रहा है, सिर्फ मियाँ बीवी को, दूल्हा दुल्हन को नहीं दिया जा रहा। हम समझते हैं कि खुतबा निकाह सिर्फ दूल्हा के लिए, क्योंकि क्या वो कबूल इसको ही करना है, जब इसको ही करना है तो यही इसी के लिए हो रहा है, निकाह का खुतबा है तो जिसका निकाह हो रहा है उसके लिए खुतबा है। नहीं भाई, हम सब उस खुतबे में, उस निकाह में शरीक हैं, तो वो खुतबा निकाह हम सब की तरफ मुतवज्जा है, उसके जो पैगाम है वो हम सब की तरफ मुतवज्जा है कि उसमें क्या पैगाम दिया जा रहा है। वो सिर्फ दूल्हा दुल्हन के लिए नहीं, बल्कि दूल्हा और दुल्हन के लिए, दूल्हा के वालिदैन के लिए, दुल्हन के वालिदैन के लिए, दूल्हा के रिश्तेदारों के लिए, दुल्हन के रिश्तेदारों के लिए, दूल्हा के दोस्त अहबाब के लिए, दुल्हन के दोस्त अहबाब के लिए, जो मजमा वहाँ मौजूद है उन सब के लिए इस खुतबा निकाह में पैगाम इलाही है, रब्बे कायनात का पैगाम है कि तुम्हें कैसे जिंदगी गुजारनी है, किन तालीमात की रोशनी में अपनी जिंदगी गुजारनी है, वो अहम पैगाम इस खुतबे में दिया गया है। तो हम में से हर एक को जायजा लेना है, आज कल अलहम्दुलिल्लाह शादियों के दिन शुरू हो गए हैं, पहले लोग मुहर्रम का पूरा महीना गुजर जाता था फिर कहीं जाके करते थे, मगर अब अलहम्दुलिल्लाह कुछ सहम समझदारी आने लगी, तो यह है कि आशूरे के बाद से निकाह की तकरीबा शुरू होने लग गई, वरना तो आशूरे के दिन भी निकाह करना जायज़ है, पहली मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक भी निकाह करना जायज़ है, कोई मना नहीं, कोई गुनाह नहीं। तो बहरहाल हमें देखना है कि हमें क्या पैगाम दिया जा रहा है इस खुतबा निकाह में। खुतबा निकाह इसकी हैसियत क्या है, देखिए खुतबा निकाह, निकाह के मौके पर इस खुतबे को पढ़ना ये सुन्नत अमल है। अल्लाह के महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब कोई निकाह करने के लिए आता तो ये खुतबा इरशाद पढ़ना, तो खुतबे का पढ़ना ये सुन्नत है, और इस खुतबा निकाह का सुनना जब ये शुरू हो गया और हम उस मजलिस में बैठे हैं तो भी इसका सुनना वाजिब है। इस दौरान बातें करना गुनाह है, उसकी तरफ तवज्जो न देना गुनाह है। अब देखिए पढ़ने वाला तो सुन्नत अमल कर रहा है, ये खुतबा निकाह पढ़ रहा है, सुन्नत अमल है, मगर जो सारे बैठे हुए लोग हैं उन सब के लिए सुनना वाजिब हो गया। अब अगर इस दौरान जो लोग खुतबे के दौरान बातें करेंगे वो सब गुनाहगार होंगे। अब देखिए हमारी मजलिस निकाह किस तरह की होती है, पीछे गुजरा हदीस में कि निकाह मस्जिदों में करो, निकाह के लिए बेहतरीन जगह मस्जिदें हैं, तो आज मस्जिदों का निज़ाम ख़त्म हो गया और हाल में निकाह होने लगे,
और हाल में निकाह होने लगे तो खुतबाए निकाह के दौरान कितनी बातें हो रही होती हैं हर एक वॉल कर। तो जितनी देर खुतबा चला, 5 मिनट होते हैं तकरीबन, 5 मिनट लगते हैं खुतबा निकाह पढ़ने, तो 5 मिनट तक जो लोग बातें करते रहे वो गुनाहगार हो, करके वाजिब का गुनाह हुआ उनको। तो अंदाज़ा लगाइए ये खुतबाए निकाह की मजलिस, ये कोई आम मजलिस तो थी नहीं। इस मजलिस में शिरकत करके हम गुनाह अपने खाते में लेकर आ गए। हम तो समझे कि भाई हम तो सिला रहने करने जा रहे हैं, हम तो भाई रिश्ते नाते निभाने जा रहे हैं, भाई हुकूक और इबाद अदा करने चाहिए, रिश्ते नाते जोड़ने चाहिए, और हम तो खुतबाए निकाह के सुनने को तर्क करके गुनाहगार होकर आए। और हालांकि हम यूँ समझे कि हमने तो माशाल्लाह मस्जिद से निकाह में शिरकत की है और छुआरे भी हासिल किए हैं और माशाल्लाह मुबारकबाद भी दी है, खुश भी हुई। हालांकि फरिश्तों ने इनके खाते में गुनाह लिखा। अब बताइए कितने मुसलमान हैं बेचारे जिनको ये मालूम हो कि भाई मजलिस निकाह के खुतबाए निकाह के दौरान बातें करना गुनाह है। कितने मुसलमान हैं जिनको ये मसला मालूम होगा, न दूल्हा को मालूम, न दूल्हा के दोस्तों को मालूम, न रिश्तेदारों को मालूम, किसी को भी मालूम नहीं, और बेचारे गुनाहगार होकर आ गए और हैं खुश कि भाई हम तो माशाल्लाह मजलिस निकाह में शिरकत करके आए। हालांकि ये मसला सीखने का था, जो अदम तवज्जो की वजह से हम सीख ही न सके और गुजरतें बीत गई। तो इसको सुनना वाजिब है मजलिस निकाह में, जब खुतबा हो रहा हो तो ध्यान से सुनना चाहिए, गौर से सुनना चाहिए, आवाज ना आ रही हो फिर भी कान लगाना चाहिए और खामोश रहना चाहिए। अगर बातें करेंगे तो गुनाहगार हो जाएंगे। जब खुतबा निकाह खत्म हो गया फिर भले बातें कर लो, अब कोई बना नहीं, अब बातें कर सकते हैं, मगर मस्जिद में है तो दुनिया की बातें करना मना होगा। तो बहरहाल एक तो ये है कि इस खुतबे की हैसियत, इसका पढ़ना सुनना और इसका सुनना वाजिब, और वाजिब के मायने ये हैं कि अगर सुनने में कोताही करेंगे, सुनने के दौरान बातें करेंगे तो गुनाहगार हो जाएंगे। फिर इस खुतबे में क्या बात तालीम फरमाई गई, क्या पैगाम दिया गया, वो देखना है। देखिए वाजिब इसीलिए किया जा रहा है ये अमल कि ज़रा तवज्जो करो, ध्यान करो कि ये खुतबा पढ़ने वाले क्या फरमा रहे हैं, नबी की कि क्या नबी का क्या हुक्म हमें सुना रहे हैं, अल्लाह का क्या पैगाम हम तक पहुंचा रहे हैं, गौर से सुनना है और सुनकर उस पर अमल पैरा होना है और उस पर अमल की तदबीर सोचनी है कि मैं किस तरह इस पर अमल कर सकूँगा, क्या क्या तदबीर इख्तियार करूँ कि इन हिदायत पर अमल हो जाए, इस पैगाम पर पूरा पूरा अमल हो जाए, ये गौर करना है। तो हमने ये शादी ब्याह का मामला एक दुनियावी मामला समझा हुआ है कि बस एक ये दुनियावी रस्म रिवाज, लिहाजा जब स्टेज पर निकाह होता है तो हाल के अंदर फर्ज कीजिए 300 अहबाब हैं, तो मजलिस निकाह में शिरकत करने वाले 40-50 साल हैं, बस सब अपने धंधों में लगे। तो ये जो आपसे निकाह की मजलिस हो रही है, क्या ये बेकार चीज़ है, इसकी कोई हैसियत नहीं थी, 300 आदमियों में 200 आदमी इधर उधर घूम रहे हैं फिर रहे हैं, उनको परवाह ही नहीं कि क्या अमल हो रहा है, उनको इसकी परवाह ही नहीं। हाँ हाँ यार निकाह हो रहा है, हमें ये तेरा कामों में लगे हुए हैं, निकाह हो रहा है, अमल का निकाह पड़ा है। तो अंदाज़ा लगाइए कि हज़रत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का एक मुबारक अमल हो रहा है, उस मुबारक अमल की अहमियत ही नहीं हमारे दिल में, हैसियत ही उसकी नहीं। मगर ठीक है, ये एक रस्मी रिवाज की कार्रवाई पूरी हो जाए, कागजी कार्रवाई हो जाए, बस ये लोग कर रहे हैं, सारे कागजी कार्रवाई में लगे हुए हैं, बस हम इन धंधों में लगे हुए हैं, कोई किस काम में लगा हुआ, कोई किस काम में लगा हुआ, यानी इस खुतबाए निकाह के सुनने की अहमियत ही दिल में नहीं, हैसियत ही इसकी कोई नहीं हमारी निगाहों में, कि नबी का मुबारक अमल हो रहा है, सुन्नत अमल हो रहा है, जिसमें शिरकत करनी चाहिए थी और उसको सुनना चाहिए था,
मगर हम समझते हैं कि ये तो एक दुनियावी मामला है, कि बस एक कागजी कार्रवाई हो रही है, असल चीज तो शादी में शिरकत है, खाने की शिरकत है, खाने में शिरकत है, यानी खाने पीने में शिरकत को तो एहतमाम से किया जा रहा है, खाने की मजलिस से कोई नहीं भागता, उसके तो इंतजार में बैठेंगे, चाहे 2 घंटे लगे मगर बैठेंगे, और मजलिस से निकाह में बस तबीयत बेचैन हो जाती है, कि ये नफ्स और शैतान कहते हमारे दुश्मन, कि जो जरूरी चीज नहीं थी, यानी खाना पीना उसकी इतना जरूरी नहीं था, उसके लिए तो एहतमाम से बैठे हुए हैं और उसमें बाकायदा अमलन शिरकत कर रहे हैं और पूरी तवज्जो ध्यान से शिरकत कर रहे हैं कि कोई आइटम मिस ना हो, हर आइटम में हमें हिस्सा मिले, जितने आइटम है उन्हें हासिल करूँ, बोफे सिस्टम में हाल देख लो क्या होता है। तो हर शरीक शादी वो कोशिश करता है कि हर आइटम मुझे मिले, और खुतबा निकाह की मजलिस में ठीक है भाई 2-4 आदमी चले गए तो ठीक है काफी है, एक बार खुतबा निकाह हो रहा है उसमें मुझे क्या जरूरत है शिरकत करने की। तो गोया सिर्फ दुनियावी एक रस्म समझ ली ये शादी ब्याह के मामले में, हालांकि ये तो शरीयत का एक अहम हुक्म था। हमने पहले बतलाया था कि निकाह पास मौकों पर करना वाजिब है, नहीं करेगा तो आदमी गुनाहगार हो जाए, और बाद मौकों पर निकाह करना सुन्नत है और सुन्नत मौकदा है, करना चाहिए, जरूर करे, सवाब मिलेगा। तो अब जो है एक वाजिब अमल हो रहा है, एक सुन्नत मौकदा का अमल हो रहा है, और एक खुतबा निकाह की मजलिस हो रही है, उसकी कोई हैसियत नहीं है मुसलमान की निगाह में, और जो तकरीबात हो रही है खाने पीने की उसमें सबको शिरकत करनी है, पूरे अहतमाम से शिरकत करनी है। लिहाजा अगर किसी का निकाह खाने की मजलिस से पहले होता है, मतलब खाना ईशा के बाद है और निकाह असर के बाद है, तो निकाह में गिनती के अफराद होते हैं और खाने में देखिए कितना मजमा कसीर होता है। तो हम अपने अमल से ये साबित करना चाहते हैं कि निकाह के अंदर शिरकत तो ज़रूरी नहीं है, असल शिरकत तो खाने में है, गोया असल शादी खाना है, निकाह तो बस एक ऐसी कार्रवाई है। हम अपने अमल से गोया ये साबित करना चाहते हैं, और गोया लाशूरी तौर पर अपनी आने वाली नस्लों को ये पैगाम दे रहे हैं कि ये अमल कोई ज़रूरी नहीं है, ये ऐसी एक आजमी कार्रवाई है, और जो है खाना पीना असल है। लिहाजा देख लीजिए खाने पीने में मजमा बढ़ता जा रहा है, निकाह की मजलिस में मजमा घटता जा रहा है, और खाने पीने के आइटम बढ़ते जा रहे हैं उसमें खर्चा बढ़ता जा रहा है, मेहर की मिकदार में कमी होती जा रही है, मेहर देने में झिझक है, मेहर देने में जो है वो गफलत लापरवाही है, और खाने के आइटम देखो तो कितना बढ़ रहा है। तो हम लाशोरी तौर पर अपनी आने वाली नस्ल को अमलन ये पैगाम दे रहे हैं कि ये तो बस एक कागजी कार्रवाई है, इसमें चंद आदमी भी शरीक हो जाए निकाह हो जाएगा, असल चीज शादी में खाना पीना है, ये पैगाम दे रहे हैं हम लाशोरी तौर पर अपनी नस्लों को, और ये पैगाम देकर हम चले जाएंगे दुनिया से, आने वाली हमारी जो नस्लें होंगी वो और कोताही करेंगी। वरना देख लीजिए आज से चंद साल पहले निकाह में कितने अहतमाम से लोग शिरकत करते, भाई निकाह में शिरकत हो करनी है भाई माशाल्लाह, और खूब करीब होकर बैठते थे, खूब ध्यान से सुनते थे, और जैसे काजी साहब खुतबा शुरू फरमाते फुरन सब खामोश हो जाते, एक दूसरे को इशारे कर दो खामोश हो जाओ, खामोश हो जाओ, कान लगाओ, गौर करो काजी साहब क्या कह रहे हैं। ये मंजर हम जब छोटे थे हमने देखे, सारी मजलिस में खामोशी छा जाती और काजी साहब से खुतबा पढ़ाते, आज ये मंजर नजर नहीं आता कि खुतबा भी हो रहा है, बातें भी हो रही हैं, चंद अहबाब खुद निकाह की मजलिस में शरीक हैं, बाकी सब खाने पीने के चक्कर में पड़े हुए। तो जब इस तरह हम जो अहम चीज़ थी उसको गैर अहम कर देंगे, और जो गैर अहम गैर ज़रूरी चीज़ थी उसको अहम और ज़रूरी कर लेंगे, तो अंजाम वो होगा जो आज देख रहे हैं शादियों का अंजाम, गोया ये जो मजलिस निकाह थी गोया एक तरह से इसके बाद दुआ थी, इस दुआ में चंद लोगों ने शिरकत की, 500 आदमियों को हमने दावत दी, 50 आदमियों ने दुआ की कि अल्लाह इसका शादी को बाबरकत बना दीजिए, 450 को तो परवाह ही, वो तो खाने के लिए आए तो खा खो के चले गए, उन्होंने क्या दुआ दी। तो मजलिस निकाह तो एक किस्म की खुतबा निकाह के बाद ईजाब कबूल हुआ, ईजाब कबूल के बाद दुआ हुई, तो मजलिस दुआ में तो कोई शरीक नहीं हुआ, चाहे जो मजलिस निकाह में थे बस वही चंद लोग सरसरी तौर पर दुआ कर दी और खत्म हो गई मजलिस। तो कितनी हम लोगों की गफलत और लापरवाही
دینی احکام سے بڑھتی جا رہی ہے اور اس کی طرف نہ توجہ نہ دھیان نہ کوئی غور نہ فکر کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم اپنے آنے والے نسلوں کو کیا سبق دے کے جا رہے ہیں، ہم اپنی اولادوں کو کیا سکھا رہے ہیں۔ لہٰذا انہی کی وجہ سے اب انجام یہ ہو رہا ہے کہ لڑکے لڑکیاں کورٹ میرج کر رہے ہیں، بلا ضرورت تاخیر ہوتی ہے۔ بلا ضرورت تاخیر کی وجہ یہ ہے کہ بھائی کھانے کے پیسے جمع نہیں ہیں، 500 آدمیوں کی دعوت کرنی ہے، 1-1.5 لاکھ روپیہ چاہیے، وہ ہے نہیں۔ اب وہ جمع کریں گے تب تو شادی ہوگی، اور تب تک کے لیے بچے بچیاں صبر نہیں کرتے، وہ جا کے کورٹ میرج کر، خود بھائی نکاح میں تو کوئی پیسے نہیں لگ رہے تھے، تو بھائی ایجاب و قبول تھا، آسان کام تھا، مگر اس کی طرف ہم نے کوتاہی کی تو انجام اور وبال یہ ہو رہا ہے کہ بچے بچیاں وہ کورٹ میرج کر رہے ہیں۔ تو ہمیں توجہ دینی ہے، دھیان دینی ہے، اور اس طرف خاص توجہ کرنی ہے کہ جب ہمیں شادی میں شرکت کی دعوت ملے تو خطبہ نکاح کو اہمیت دی جائے، کھانے پینے کو اہمیت دی جائے۔ نہیں نہیں، نکاح خطبہ نکاح میں شریک ہوں گے، اس میں جو ہمیں پیغام الہی ملے گا اس میں غور کریں گے، اور اپنے اس عزیز رشتہ دار دوست کی شادی میں جا کر دعا کریں گے ان کے لیے۔ تو یہ تین چیزیں کرنے کی، مگر اس کی طرف توجہ نہیں۔ تو بہرحال اب ہم کوشش یہ کریں کہ ہم خطبہ نکاح کی مجلسوں میں تو شریک ہوں، اور باقی جو رسوم رواج اور کھانے پینے میں تو کتنے ہی خرافات، کتنے ہی گناہوں کے انبار، اس میں شرکت کر کے ہم اپنے آپ کو گویا کہ گناہوں کے دلدل میں ڈال دیں، انبار گناہ اپنے کھاتے میں لکھوا کر واپس آتے ہیں، گئے شادی سے واپسی گناہوں کا انبار لکھوا کر آئے اپنے کھاتے میں۔ تو کوشش یہ کریں کہ نکاحوں میں شرکت کر لیا کریں، سامنے والے کو کوئی جو ہے وہ ناراضگی نہیں ہوگی، آپ نے نکاح میں شرکت کر لی، ہو گئی اتنی شرکت، اس میں آپ کو لفافہ بھی نہیں دینا پڑے گا، کوئی ہدیہ تحفہ کا خرچہ بھی نہیں کرنا پڑے گا، بس گئے نکاح میں شرکت کی، دعا کی، آ گئے، حق ادا ہو گیا، صلہ رحمی ادا ہو گئی، صرف کھانے پینے کا نام ہم نے رشتہ داری کے حقوق سمجھ رکھا ہے، باقی ان چیزوں کو حقوق نہیں سمجھتے۔ کہ اس طرح بھی دعا کرنا اور خطبہ نکاح کی مجلس میں شریک ہونا یہ بھی حق ہے، اس کو ضروری نہیں سمجھتے، اس کو ایک رسم سمجھتے، اس کو ایک رسم رسمی کاروائی سمجھتے، اور ان چیزوں کو اہمیت دیتے جو رسم تھی اس کو اہمیت دیتے، جو رسم نہیں تھی سنت تھی اس کو غیر رسم یہ نام کی چیز سمجھ دیتے۔ تو بہرحال ہمیں دھیان دینا ہے، دیکھیے یہ زندگی بہت انمول دولت ہے جو بہت تیزی سے ختم ہو رہی ہے، بہت تیزی سے ختم ہو رہی ہے، اگر ان لمحات زندگی کی قدر کر لیں، ہر حکم کو شریعت کے مطابق پورا کرنے کا اہتمام کر لیں، تو پھر آخرت کی لازوال نعمتیں ملیں گی، اور دنیا میں بھی برکتیں رحمتوں کے دروازے کھل جائیں گے۔ تو یہ خطبہ نکاح ہے، اس میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمیں سکھایا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خطبۃ الحاجہ، ضرورت کے موقع پر خطبہ پڑھنا، یہ حضور نے ہمیں تعلیم دیا۔ تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، تو معلوم ہوا کہ یہ خطبہ نکاح ہر ایک کو یاد کرنا چاہیے، اور خطبہ نکاح میں ضروری نہیں ہے کہ جو ہے وہ نکاح خواہ آ کر ہی خطبہ نکاح پڑھے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کا خطبہ خود پڑھا، حضرات صحابہ کرام اپنی بیٹیوں کے خطبہ نکاح خود پڑھتے تھے، کہ بھائی کسی نے آ کے پیغام دیا، اچھا بھی بیٹھو خطبہ پڑھتے، خطبہ پڑھا، ایجاب و قبول کرایا، ہو گیا نکاح۔ تو ہر باپ کو خطبہ نکاح یاد کرنا چاہیے، اور خود خطبہ نکاح پڑھے، ایجاب و قبول کرے، دعا کرے، اور رخصتی کرے اپنی بیٹی کی، کتنا آسان کام، مگر کتنا مشکل ہے۔ اس کو اگر آدمی کہے کہ اسی طرح کر لو تو ناممکن لگتا ہے کہ ہمارے زمانے میں اس طرح ہو، بعض اللہ کے بندے کر بھی لیتے ہیں، کوشش کرے، ہمت کرے تو اللہ تعالیٰ آسان فرما دیتے۔ تو علمنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا، حضرت عبداللہ بن مسعود یہ نہیں فرمایا کہ صرف مجھے سکھایا، علمنا ہمیں سکھایا، معلوم ہوتا ہے کہ ایک بڑا مجمع صحابہ کا تھا،
उनको तालीम दिया कि खुतबा इस तरह पढ़ना। मालूम है सारे साहबा सीखते थे खुतबा निकाह को। हमने समझा कि ये तो काजी साहब का काम है, और वह काजी साहब ही खुतबा निकाह पढ़ेंगे, निकाह वहाँ आएंगे, वो खुतबा पढ़ेंगे, वो ईजाब कबूल कराएंगे, तभी खुद निकाह हो सकता है, वरना तो निकाह ही नहीं होगा। लिहाजा उनका इंतजार किया जाता है, चाहे वो कैसा ही आदमी हो, कुछ भी हो। हालांकि ये कि नेक आदमी को ढूंढा जाए, वो दुआ करे, और जो है आजकल तो ये निकाह पानी भी एक किस्म का कारोबार बन गया। अगर से जायज है फीस देना, मगर ये एक कारोबार बन गया लोगों को। तो बहरहाल ये था कि अल्लमना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको सिखाया। इशारा इस तरह कि बहुत से सहाबा बैठे होंगे, हुजूर ने ये तालीम फरमाया कि ये खुतबा इस निकाह है, इसको सीखो। तो हर मुसलमान को सीखना चाहिए, और मौका आए तो पढ़ लेना चाहिए। बहुत आसान है, कोई मुश्किल है ही नहीं। 3 आयतें हैं कुरान पाक की इसमें, और थोड़ा सा अल्लाह की हमदो सना है। हमदो सना अल्लाह की याद होनी चाहिए, 3 आयतें कुरान की याद होनी चाहिए। हो गया खुतबा निकाह, इसके बाद इजाब कबूल है, और इसके बाद दुआ है। तो अल्लमना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबतल हाजा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ज़रूरत के मौके पर खुतबा पढ़ने की तालीम दी और सिखाया खुतबा। वो इस तरह था, अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, जितनी तारीफें हो सब अल्लाह के लिए, क्योंकि शुक्र का मौका था। अल्लाह ताला ने ये सआदत दी कि बेटे वाले की के बेटे का निकाह हो रहा है, बेटी वाली का भी के बेटी का निकाह हो रहा है, खुशी का मौका है, अब अल्लाह का शुक्र अदा करना है। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, ये कलिमा शुक्र है। अल्हम्दुलिल्लाह, नस्तईनुहु, हम उसी से मदद तलब करते हैं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सूरह फातिहा में हम पढ़ते हैं। नस्तईनुहु, हम उसी से मदद तलब करते हैं, यानी ये आपका रिश्ता हो रहा है, इसमें हम अल्लाह ताला से मदद तलब करते हैं। इसी तरह हर मामले में हम अल्लाह ताला से मदद मांगते हैं, अल्लाह ताला से मदद की दरख्वास्त करते हैं। नस्तईनुहु, हम उससे मदद तलब करते हैं, उससे इमदाद मांगते हैं। देखिए कैसे अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जा किया जा रहा है, पैगाम दिया जा रहा है दूल्हा को कि देखो अब जिंदगी के हर रुख में, जिंदगी के हर मामले में अल्लाह से इस्तेआनत तलब करना, अल्लाह ताला से मदद मांगते रहना। और दूल्हा दूल्हा दुल्हन के जो रिश्तेदार हैं, दूल्हा दुल्हन दुल्हन का जो बाप है जो वहाँ मौजूद है, उसे पैगाम दिया जा रहा है कि तुम भी हर मामले में अल्लाह से मांगते रहना, अल्लाह से मदद मांगते रहना। और जितना हाजरीन मजलिस हैं उन सबको तारीफ की जा रही है कि देखो हर मौके पर अल्लाह से मदद मांगना। देखिए क्या पैगाम दिया जा रहा है, शुक्र अदा किया अल्लाह ताला का कि अल्लाह ने ये सआदत और ये पुर मसर्रत घड़ी अता पर, खुशियों भरी ये घड़ी अल्लाह ने हमें अता फरमाई। अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह हम आपका शुक्र अदा करें, ऐसी खुशियों भरी मजलिस आपने हमें अता फरमाई। नस्तईनुहु, या हम उसी से मदद तलब करते हैं हर मामले में, यानी अब आगे की जिंदगी के जितने मराहिल हैं उसी की मदद से हल होंगे, ये पैगाम है। और बताइए कौन इस पैगाम पे अमल करते हैं। लिहाजा चूंकि हमने इनको एक सरसरी अल्फाज समझे, आम से अल्फाज समझे, एक रटी रटाई बात है, लिहाजा पता ही नहीं कि क्या पैगाम मिल गया कि बस अब हर मामले में अल्लाह से मांगना है। मगर न दूल्हा को पता है न दुल्हन को पता है, लिहाजा हर एक अपनी रास्ते पे चलता है, रस्ता कशी शुरू हो जाती है। दूल्हा को दुल्हन के सारे ऐब नजर आते हैं, और दुल्हन को सारे ऐब दूल्हा में उसके घर वालों में नजर आते हैं, रस्ता कशी शुरू हो जाती है। जो जुमला फरमाया गया था कि भाई हर मामले में अल्लाह से मांगना, अल्लाह से मदद मांगना, तो अब अगर दुल्हन भी अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हो, दूल्हा भी अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हो, दुल्हन के घर वाले भी अल्लाह ताला से मदद मांग रहे हो कि अल्लाह इस रिश्ते में बरकतें दे दीजिए, इस रिश्ते को हमें जोड़ पैदा करना दीजिए, और दूल्हा के घर वाले भी ऐसी दुआएं कर रहे हैं अल्लाह से मदद मांग रहे हो, तो अल्लाह ताला दिलों में जोड़ पैदा कर दे।
क्योंकि अल्लाह से तो मदद मांगनी नहीं है, वो कहते सारा कसूर इसका है, वो कहते सारा कसूर इसका है, और दोनों तरफ से रस्ता कशी शुरू होती है, यहाँ तक के तलाक हो जाती है। अगर अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल होती तो तलाक कैसे होती? तो जोड़ ही जोड़ होता, खुशियाँ खुशियाँ होती, मोहब्बतें ही मोहब्बतें होती, और जो है आपस में प्यार मोहब्बत की फिजाएं कायम होती। तो ये खुतबा नबी का खुतबा है, नबी तालीम दे रहे हैं कि देखो ये पैगाम है कि पहले शुक्र अदा करो कि ये मुबारक और मुसर्रत घड़ी अल्लाह ताला ने अता फरमाई, और अब हर मामले में अल्लाह ताला से मदद मांगनी है। नस्ताईनुहु, हम उसी से मदद मांगते हैं, उसी से हर मामले में दरख्वास्त करते हैं। नस्ताईनुहु, यही इस्तियानत हर नमाज में सिखाई सूरह फातिहा के अंदर के बार बार अल्लाह से मांगने, और यही खुतबा निकाह में फरमाई कि भाई अब इन हर मोड़ पर अल्लाह से मांगते रहना। अल्लाह की मदद के बगैर तुम्हारी ये जिंदगी की गाड़ी चल नहीं सकेगी, अल्लाह की मदद शामिल हाल होगी तो चलेगी ये गाड़ी, और बड़ी खुशियों भरी गाड़ी चलेगी। अगर मदद इलाही शामिल हाल होगी तो, और अल्लाह की मदद लिए बगैर चलाओगे तो पंक्चर हो जाएगी और न मालूम कहाँ जाके गिरेगी। तो नस्ताईनुहु, हम उससे मदद तलब करते, उसी से मांगते हैं हर मामले में। फिर अगला जुमला वनस्तग़फिरुहु, और हम उससे बख्शिश तलब करते हैं, हमारी हमसे कोई कमी हो जाए, हमसे कोई कोताही हो जाए तो हम उससे माफ़ी चाहते हैं, क्योंकि अब ये ज़िंदगी की गाड़ी अब चलानी है, अगला पैगाम है कि देखो अब ये गाड़ी चलेगी, कुछ कमी कोताही हो जाएगी तो अल्लाह से मफ़रत मांगते रहें। हर मौके पर इंसान खता का पुतला है, कमी कोताही हो जाती है तो अल्लाह से बख्शिश मांगते रहना, अल्लाह से मफ़रत मांगते रहना। देखिए कैसे अल्लाह का ताल्लुक सिखाया जा रहा है, अल्लाह से लेना सिखाया जा रहा है, अल्लाह की तरफ मुतवज्जा होना सिखाया जा रहा है। तो नस्तग़फिरुहु, हम उससे मफ़रत तलब करते हैं, उससे बख्शिश की दरख्वास्त करते हैं कि या अल्लाह हमसे जो कमी कोताहियाँ हुई हैं वो भी माफ़ कर दीजिए, आइंदा हो जाए वो भी माफ़ कर दीजिए। अब ज़रा देखिए कि नस्तग़फिरुहु, हम उससे बख्शिश तलब करते हैं, माफ़ी चाहते हैं, और उसकी नाफरमानी से बचने वाले, हाँ उसकी नाफरमानी वाले सारे काम अब अगली निश्चित में होने वाले, मूवी भी चल रही है, फोटो भी चल रहे हैं, और फिर जो है नोटों के हार पहनाए जा रहे हैं, और फिर जो है रियाकारी हो रही है, और दूल्हा का लिबास देखो, दूल्हा का गेटअप देखो, सर से पैर तक उसे देखो, उसमें इस्लाम की कोई झलक नजर आती है क्या? खुतबे निकाह ये हो रहे हैं, और काजी साहब भी पढ़ रहे हैं और सब सुन रहे हैं, और देख लीजिए दूल्हा की शिकलो शुबाहत, दूल्हा के साथ बैठे हुए उसके दोस्त, उनकी शिकलो शुबाहत, उनका सराफा, उनका गेटअप, और तालीम ये दी जा रही है नस्तग़फिरुल्लाह के, नस्तग़फिरुहु, हम उससे तलब बख्शिश करते हैं, माफ़ी चाहते हैं। तो भाई जो कर चुके हो माफ़ी मांगो, आइंदा ऐसी नाफरमानी से बचने। मगर जाते के साथ ही हॉल में गाने बज रहे हैं, फायरिंग हो रही है, दूल्हा के दोस्त भी फायरिंग कर रहे हैं, और जो है क्या कुछ हो रहा है, आतिशबाजी हो रही है, गाने चल रहे हैं और नाच हो रहा है, और नस्तग़फिरुहु की तालीम है कि भाई उससे बख्शीश तलब करो, ये सारे कामों से तो बचना था, तुम जो ये सारे काम ही कर रहे हो तो अब क्या बरकत मिलेगी इस खुतबे निकाह में, जिसकी तालीम के बरखिलाफ अमल हो रहा है। तालीम तो यह थी कि भाई बख्शीश मांगते रहना, कमी कोताही हो जाए मांग लेना, फौरन माफ़ी मांग लेना अल्लाह ताला से, और यहाँ तो पता ही नहीं कि अल्लाह से कुछ मांगना भी है, क्या कुछ हो रहा है। तो खुतबे निकाह में क्या तालीम है, और हम मुसलमानों का अमल क्या है, अगले ही लम्हे क्या कुछ होने, क्या कुछ खताएं और गुनाह में मुबतला होने वाले हैं। और तालीम यह है कि नस्तग़फिरुहु, उससे हम उससे बख्शिश तलब करते हैं, जो हर उस काम से बचेंगे जो अल्लाह ताला को नाराज करने वाले हैं। देखिए तो
खुतबे निकाह में बैठ कर वो अल्लाह ताला से इस बात के इकरार कर रहे हैं कि हम आपसे माफ़ी चाहते हैं और आइंदा बचेंगे गुनाहों से। मगर देखिए किसके बचने का, कि कौन गुनाह से बचने का इरादा कर रहे हैं, कौन मस्जिद से निकलते हुए गुनाहों से बचेगा, किसी के इस तस्वुर में नहीं होता कि हम गुनाहों से बचने का वादा करके निकल रहे हैं। इसमें यह है कि नस्तईनुहु, हम उससे मदद तलब करते हैं और उससे बख्शिश मांगते हैं, मगफिरत मांगते हैं। وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا, اور ہم اللہ سے اللہ کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں اپنے نفسوں کے شر سے۔ ہمارا نفس بڑا شریر ہے, وہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں مبتلا کرے گا, اللہ تعالیٰ کی معصیت میں مبتلا کرے گا, اللہ تعالیٰ سے دور کرنا چاہے گا۔ تو جو اس کے شرور ہیں, ایک شر نہیں ہے, اس کے شرور ہیں, تو اس کے شرور سے ہم اللہ کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں۔ وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا, یا اللہ ہمارے نفسوں کے شر سے ہم آپ کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں, ہم آپ نے اپنی پناہ عطا فرما دیجیے۔ دیکھیے کیا پاکیزہ جملہ ہے, کیا پاکیزہ تعلیم ہے کہ اللہ سے پناہ مانگو کیونکہ تمہارا نفس شرارتیں کرتا ہے۔ وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي, یہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک کلمات۔ لیکن وہ فرماتے ہیں کہ نفس جو ہے وہ امارہ ہے, کیا مطلب کہ وہ حکم دیتا ہے گناہوں میں مبتلا ہونے۔ وما ابری نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء, امارہ بار بار حکم کرتا ہے برائی کا, گناہ میں مبتلا ہونے کا۔ الا ما رحم ربی, مگر جس پر میرے رب کا رحم ہو جائے, یعنی جس پر رب کی رحمت برسے گی وہ تو بچ سکے, ورنہ تو بچنا مشکل ہے۔ تو اب یہ خطبہ نکاح میں کہا جا رہا ہے کہ میں اپنے نفسوں کے شر سے بھی اللہ کی پناہ مانگ لو۔ گویا دولہا دلہن کو بھی تعلیم ہے کہ دیکھو بھی نفس بڑی شرارتیں کرے گا, دولہا کو دلہن کے خلاف اکسائے گا, دلہن کو دولہا کے خلاف اکسائے گا, دلہن کے گھر والوں کو دولہا کے گھر والوں کے خلاف اکسائے گا, اور دولہا کے گھر والوں کو دلہن کے گھر والوں کے خلاف اکسائے گا۔ تو یہ نفسوں کے شر ہے۔ تو فرمایا بھائی اللہ کی پناہ مانگ لو, کیونکہ یہ دو خاندان جڑ رہے ہیں, دو جسم جڑ رہے ہیں, دو خاندان ایک ہو رہے ہیں۔ تو اب یہ نفس شرارتیں کرے گا, نہ معلوم کیسی کیسی غلط فہمیاں ڈالوا دے, اور ڈلواتے ہیں۔ دیکھ لیجیے ہم سب دیکھتے ہیں ماحول کیا ہو رہا ہے, کس طرح لڑائیاں جھگڑے ہو رہے ہیں, کیا کچھ شرور نفسوں کے ظاہر ہو رہے ہیں۔ تو خطبہ نکاح میں اس کی تعلیم دے دی کہ بھائی اس کے شر سے فوراً اللہ کی پناہ مانگ لو, اللہ کی پناہ میں آ جاؤ تو پھر اس کے شر سے بچ جاؤ گے, اور اللہ کی پناہ میں نہیں آؤ گے تو پتہ نہیں یہ تمہیں کہاں سے کہاں لے جائے گا۔ تو دیکھیے کیا مبارک کلمات ہیں, کیا پاکیزہ تعلیم ہے۔ تو فرمایا ونعوذ باللہ من شرور انفسنا, ہم اللہ کی پناہ میں آنا چاہتے ہیں اپنے نفسوں کے شر سے۔ تو یہ کلمات کے بعد پھر اب اگلی تعلیم, من یهدہ اللہ, جو شخص کے اللہ اس کو ہدایت دے, فلا مضل لہ, اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا, فلا مضل لہ, اس کو کوئی بھٹکانے والا نہیں ہے, اس کو کوئی گمراہ کرنے والا نہیں۔ اللہ جسے ہدایت دے دے اسے کوئی بھٹکا نہیں سکتا, کوئی گمراہ نہیں کر سکتا, اس کا اقرار کیا جا رہا ہے۔ معلوم ہوا کہ اللہ سے ہدایت مانگتے رہو تاکہ تمہیں کوئی بھٹکا نہ سکے, تمہیں کوئی گمراہ نہ کر سکے, تم نفس کے شر سے بھی بچ جاؤ گے, شیطان کے شر سے بھی بچ جاؤ گے, اور ہدایت مل گئی تو سنت کے مطابق زندگی تمہاری بن جائے گی۔ شوہر بھی سنت کے مطابق زندگی گزارے گا, بیوی بھی سنت کے مطابق زندگی گزارے گی, اور ہر ایک شریعت کے دائرے میں زندگی گزارے گا, پھر اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکے گا۔ تو جس کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے دیں اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا۔ اب دیکھیے یہ بات بتلائی جا رہی ہے, اشارہ اس طرح ہے کہ بھائی اللہ سے ہدایت مانگو اور پھر اس ہدایت پر جمع رہو۔ اور ہدایت کیا ہے؟ سنت کا راستہ یا ہدایت کا راستہ ہے؟ نبی کی ہر سنت ہدایت ہے, نبی کی ہر سنت ہدایت, ہدایت کا نور ہے۔ بات دیکھ ہی لیجیے دولہا کتنی سنتوں پر عمل کر رہا ہے, دلہن کتنی سنتوں پر عمل کر رہی ہے, کس طرح ان کی زندگی چل رہی ہے دیکھ لیجیے۔ تو یہاں فرمایا کہ من یهدہ اللہ فلا مضل لہ,
जिसको अल्लाह ताला हिदायत दे दें तो उससे कोई गुमराह नहीं कर सकता, उससे कोई राय हिदायत से भटका नहीं सकता। और फिर फरमाया वो मैं योग लिल, और जिसको अल्लाह ही भटका दे, अल्लाह ताला नाराज़ हो जाए उसको उसके हाल पे छोड़ दे, और वो घर भटक जाता है, शैतान उसे अगवा कर लेता है, तो फला हादियला, फिर उसको कोई हिदायत देने वाला है। लिहाजा देख लीजिए अल्लाह बचाए, ये जब मियाँ बीवी में तोड़ हो जाता है तो कितना ही बीवी को समझा लो लगे नहीं मुझे ये रिश्ता रखना ही नहीं, औरत अड़ी पर आ जाती है तो दूल्हा पाँव में गिरता है, दूल्हा के घरवाले गिरते हैं, इनके माँ बाप कहते भी चली जाओ कभी नहीं जी जाओ। अब जिसे अल्लाह ही गुमराह करते फिर उसे कोई हिदायत देने वाले, बाज अवकात शोहर अड़ीबाजी पर आ जाते, उसे परवाह ही नहीं होती कि भाई मेरे जिम्मे क्या हक है, आखिरत में मुझे क्या जवाब देना है, कितना ही उसे समझा लो वो समझ में नहीं आ रहा है, मुझे रखनी नहीं बस छोड़नी, बस मेरा दिल खट्टा हो गया, ये हो गया वो, भाई कितने अल्लाह से डरा लो आखिरत से डरा लो, मगर कोई परवाह नहीं, बस माँ बीमार हो जाएगी, बाप को सदमा हो जाएगा, उसे परवाह नहीं। कितने ऐसे केस हमारे पास आते हैं, माँ बाप परेशान होते, मैंने समझाओ हमारे बेटों को, ये बेचारा बीवी भी बहुत अच्छी है मानता ही नहीं, मगर वो जिसे अल्लाह गुमराह करने से फिर उसे कौन हिदायत दे सकता है, बस यानी वो ये समझता है कि गोया कि मेरी कोई पकड़ करने वाले ही, अगर मैं तलाक दे दूंगा तो बस जो है ये हो जाएगा वो हो जाएगा। नहीं तो रिश्ता निकाह का जो बंधन है अभी ऐसा जोड़ा है, अगर जो कोताही करेगा उसकी सख्त पकड़ होगी आखिर। तो यहाँ तालीम दे दी कि वमई योग दिन फला हादी अला, जिसको अल्लाह भटका दें फिर उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता, उसे कोई रहनुमाई नहीं दे सकता, तो भटक गया अल्लाह ताला उससे नाराज हो गए, तो जिससे अल्लाह नाराज हो गए अब उसे कौन जो है सही राह दिखा सकते हैं। तो इसलिए भाई अल्लाह ताला की नाराजगी से बचना है, अल्लाह ताला को राजी करने में लगना है, हर आन हर घड़ी ये कोशिश हो कि अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए। यानी गोया ये पैगाम दिया जा रहा है दूल्हा को दुल्हन को उनके खानदान वालों को जो मजलिस से निकाल मौजूद हैं कि देखो अल्लाह ताला से हिदायत मांगो, अल्लाह ताला हिदायत दे देंगे तो तुम्हें कोई गुमराह नहीं कर सकता, और तुम अगर भटक तुम्हें अल्लाह ने भटका दिया तो फिर तुम्हें कोई हिदायत नहीं दे सकता, इसलिए अल्लाह से मांगते रहो। लिहाजा एक दिन सिरात अल मुस्तकीम, हर नमाज में ये मांगने को बतलाया सूरह फातिहा में, एक दिन सिरात अल मुस्तकीम बार बार मांगने को फरमाया कि भाई ये मांगना है, ये हिदायत मांगने की चीज़ है, इसलिए कि जिसको हिदायत मिल गई फिर उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता, जिसको अल्लाह ताला ने हिदायत दे दी। और हिदायत क्या है, शरीयत के रास्ते पे चलना, यही हिदायत है। तो अगर जो आदमी शरीयत के रास्ते में चलने लग गया समझो इससे हिदायत मिल गई। कितने लोग हैं उन्हें समझा दो भाई ये खुराफात ना करो, ये अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ शादियों में ना करो, भाई क्या करें खानदान है कबीला है सबको देखना पड़ता है सबको देख के चलना है। देखिए ओमई यो बलिन फला हादी अला, जिसके दिल में भटकन आ गई भटकना आ गया तो अब उसे कौन हिदायत दे सकता है, भाई ये हाँ भाई समझते हैं वाकई सुन्नत के खिलाफ है, वाकई ये अल्लाह ताला की नाफरमानियाँ हो जाती हैं, सब समझते हैं मगर क्या करें, मगर क्या करें। तो ये खुतबा निकालने ये बता दिया गया कि वह यो बलिल फला हादी अला, जिसको अल्लाह ही भटका दें जिस सुन्नत के रास्ते से भटक जाए तो अब उसे कौन हिदायत दे सकता है, कितने ही समझा लो कितने ही कबर हसन बयान कर दो तो कहते हाँ यार ये सब बातें तो ठीक हैं मैं भी समझता हूँ, मैं नहीं समझता क्या, और किसी को ज़्यादा समझाओ तो गुस्सा हो जाएगा क्या मुझे पता नहीं है ये सारी चीज़ें मैं नहीं मानता मैं नहीं जानता क्या, ठीक है मगर क्या करूं खानदान बिरादरी है कौम है इन सबको लेके चलना है, और बस ये क्या करूं लेना देना सब कुछ होगा तो नाराज हो जाता है गुस्से भी हो जाते। तो वह मैं यू बोली फला हार दिया और मैं यह दी और फरमाया मैं यह दी हिन्ना फला मुबिन लगा, जिसको अल्लाह हिदायत दे दे उसे कोई भटका नहीं सकता, यानी जिसके दिल में ये आ जाता है कि भाई मैं तो सुन्नत के मुताबिक शादी करूंगा सारे खुराफात और रसूम रिवाज से बचूंगा, जिसे अल्लाह ने हिदायत दे दी वो मजबूती से जम जाता है तो फिर फला मुबिन लगा उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता उसे कोई भटका ही नहीं सकता वो जम जाता है अल्लाह ताला की मदद आती है सारे काम बनते चले जाते हैं कोई नाराज नहीं होता यानी सुकून से शादी हो जाती।
न झगड़े न कुछ न कुछ, सादगी से सारा निजाम हो जाता है। आज भी अल्लाह के पास बंदे हैं जो इस तरह कर लेते हैं, तो न कोई खर्चा न हर्जा न कोई खुराफात न कुछ, सारा काम खैर खूबी से निबड़ जाता है। और बाद में सब लोग कहते हैं यार ऐसा ही करना चाहिए भाई, इस आदमी ने बहुत अच्छा किया, ऐसा ही करना चाहिए। बाद में लोग तारीफ भी करते हैं कि हाँ भाई अच्छा है, वक्ती तौर पर थोड़ी सी मुखालिफत हो जाती है, इसके बाद हर एक तारीफ करता है कि हाँ यार अच्छा है, फलाने अच्छा काम किया, ऐसे ही होना चाहिए। देखो टेंशन से बच गया, खुराफात से बच गया, परेशानियों से बच गया, खर्चे हर्जे से बच गया, और भाई कितना आसान हो गया उसके लिए। अल्लाह ताला हमें भी तौफीक दे भाई ये कह के, बस जब अपना मौका आता है तो सब भूल जाते। तो ये है कि जिसे अल्लाह हिदायत दे देते हैं तो उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता, और जिसे अल्लाह ही भटका दें तो फिर उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता। तो ये खुतबे का पैगाम है। फिर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह नहीं है कोई माबूद मगर अल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई मेरा माबूद नहीं, कोई पालनहार नहीं, कोई इलाह नहीं, कोई ऐसा नहीं कि उसकी तो उसके सामने सर उसकी बंदगी करें, लाई के बंदगी सिर्फ अल्लाह की जात है और मैं इसकी गवाही दे। तो अब ये कोया खुतबा निकाह में ये ऐलान करवाया जा रहा है कि भाई अल्लाह की तौहीद की, अल्लाह की वहदानियत की, अल्लाह के माबूद होने की गवाही, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, और मैं गवाही देता हूँ ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और उसके रसूल, उसी रब के जो मेरा माबूद है उसके बंदे भी हैं और उसके रसूल भी हैं, उनके पैगाम को पहुंचाने वाले उनके पैगंबर हैं, पैगंबर हैं अल्लाह के पैगाम को पहुंचाने वाले और उनके बंदे हैं, बंदगी सिखाने वाले हैं। देखो ऐसे बंदगी होती है। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के 11 निकाह हुए। हयात सहाबा में किससे लिखे हुए किस तरह हुए 11 निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, बंदगी सिखाई। तो इसमें इस शहादतेन में क्या है कि अल्लाह के माबूद होने की गवाही दी और उसकी बंदगी किस तरह करनी है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक उसकी बंदगी करनी है। तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीका निकाह को देखो, अपनी बेटियों की किस तरह शादी फरमाई, खुद किस तरह शादी फरमाई, सहाबा ने हुजूर के सामने किस तरह शादियाँ फरमाई, क्या लेना देना किया, क्या मामलात किए, किस तरह वलीमा किया, किस तरह निकाह की मजलिस हुई, किस तरह रुख्सती हुई, बारात की क्या शिकल थी। तो अजीब बात है कि जब ये हयात सहाबा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 11 निकाह का तस्करा मिलता है और खातून जन्नत हज़रत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा के निकाह का तस्करा मिलता है और बाकी तीन बेटियों का निकाह किस तरह हुआ उसकी कोई ख़ास तफसीलात नहीं मिलती, बस इतना मिलता है कि हज़रत ज़ैनब रजी अल्लाह तआला अन्हा से निकाह हुआ और हज़रत उम्मे कुलसूम रजी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत रुकैया रजी अल्लाह तआला अन्हा और एक बार निगरे हज़रत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हा के निकाह में आई। तो उसमें कोई तफसीलात नहीं कि हज़रत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हा क्या बारात लेकर आए और हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हा बारात कितने आदमियों की लेकर आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने 11 निकाह फरमाए तो कितनी कितनी बारात कितने आदमियों की थी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, किसी ने भी नहीं सुनी होगी। और अच्छा अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने कितने निकाह फरमाया, उसमें कितनी बारातें लेकर गए, कितने बाराती थे, यानी ये कोई सबूत ही नहीं मिलता सहाबा की ज़िंदगी में कि कोई दूल्हा वाले पूरा लश्कर चर्रार लेकर लड़की वालों के ऊपर मुसल्लत हुए हों खाने पर। तो भाई पूरा लश्कर चर्रार दूल्हे का जा रहा है और मुसल्लत है लड़की वालों पर, यानी खाएंगे दावत। तो सहाबा की ज़िंदगी में निकाह हो रहे, तो एक साहबी रिश्ता लेकर गए कि भाई मैं आपकी बेटी से निकाह करना चाहता हूँ। अच्छा भाई बैठो, बेटी से पूछा, बेटी तैयार है। अच्छा भाई खुद पर निकाह पढ़ा और रुख्सती कर दी। देखिए वो साहबी पैगाम लेकर गए और निकाह हो गया, कोई बारात का तसव्वुर नहीं। तो हमारे यहाँ तो बारात हो और बारात में भी फुलाओं को लेकर इतने आदमियों की बारात हो और ये हो और वो हो, तो जब इस किस्म की चीज़ें होंगी रसूम और रिवाज तो फिर निकाह में बरकत आएगी कहाँ से।
रहमतें आएंगी कहाँ से, फराज और अल्लाह ताला की तरफ से जोड़ की शिकलें बनेंगी क्या? तोड़ के सारे असबाब हम मुहैया कर रहे हैं और दुआ कर रहे हैं जोड़ की, तो कैसे जोड़ हो सकता है? यानी एक आदमी जो है वो अपनी जमीन में रोज कुल्हाड़ियां मारता है और खड्डा गहरा होता जा रहा है, कह रहा है यार इस खड्डे को भर दे। भाई इसके भरने का तरीका है कि तू कुल्हाड़ियां ना मार, कुल्हाड़ियां मारेगा तो गड्ढे भरेंगे। अब कुल्हाड़ियां मारता है कहते यार गड्ढे भर दे, तो भरेंगे कैसे? गड्ढे भरने के लिए तो मेहनत करेगा और फिर कुल्हाड़ियां मारना बंद करेगा तब गड्ढे भरेंगे। अब ये कि भाई अल्लाह की नाफरमानियां सारी की सारी खुराफात की शिकल में कर रहा है, कह रहा है यार जोड़ पैदा कर दे, कैसे जोड़ होगा? नामुमकिन है। तो लिहाजा ये जितनी चीज़ें हमारे यहाँ जायज हो गई हैं इनको ख़त्म करने की फिक्र करनी चाहिए, गौर करना चाहिए, सोचना चाहिए कि मैं किस तरह इसको ख़त्म कर सकूँ। फिर आदमी अल्लाह ताला से दुआ करे, अल्लाह ताला से मांगे, तो फिर अल्लाह ताला तदबीरें इल्फा फरमा, फिर सुझाते हैं उसे कि इस तरह कर लो, इस तरह कर लो, इस तरह कर लो। फिर अल्लाह से इस्तेआनत करनी है, मदद मांगते रहना है, अल्लाह ताला रहनुमाई करते रहेंगे। तो फिर इसमें फरमाया कि मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और इस बात की गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे हैं और उसके रसूल हैं, यानी उनकी बंदगी सिखाते हैं किस तरह बंदगी करनी है। तो मालूम हुआ कि अब हुजूर के तरीके के मुताबिक देखना पड़ेगा निकाह किस तरह हुए हैं, हुजूर ने अपने निकाह किस तरह फरमाए, हुजूर की बेटियों के निकाह किस तरह हुए, और फिर सहाबा ने किस तरह निकाह हुजूर के सामने किए। फिर इस तरह हमें अपने निकाह करने होंगे, अपनी औलादों के निकाह करने होंगे, फिर तो ये रहमतें बरकत सारी मिलेंगी। और अगर उससे हटेंगे तो फिर गारंटी नहीं है कोई। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, उसके बंदे हैं यानी बंदगी सिखाते हैं, व रसूलुहु उसके रसूल हैं या उसके पैगाम को पहुँचाते हैं कि अल्लाह का ये हुक्म आ गया है, अल्लाह का ये हुक्म आ गया है, अल्लाह का ये हुक्म आ गया है, उसको पूरा करो। किस तरह पूरा करो? ये इस तरह पूरा करो, तरीका भी बदलाया, अल्लाह का हुक्म भी पहुँचाया, अल्लाह के हुक्म पर प्रैक्टिकल करके दिखाया कि इस तरह पूरा करो अल्लाह के हुक्म को। और फिर साहबा ने वो देखा और इसी तरह अल्लाह के हुक्म पर अमल किया और उम्मत तक पहुँचाया। तो ये सारे अहकाम इलाही हम तक पहुँचे हैं साहबा के वास्ते से, तो अब हमें इनको अपनी आगे आने वाली नस्लों को पहुँचाना है अपने अमल से, और से भी पहुँचाना है, अमल से भी पहुँचाना है, ताकि हमारी औलादों को और हमारी नस्लों को पता चले कि शरीयत इसको कहते हैं, और यही फिर वो अपनी आने वाली नस्लों को पहुँचाएँ। तो औलाद के हकूक में से एक हक ये भी है कि उनका अच्छी जगह निकाह करे, और फिर निकाह किस तरह करे और शरीयत के मुताबिक करे। फिर आगे इसी खुतबे में तीन आयतें हैं, उसमें क्या पैगाम है इंशाल्लाह अगले हफ्ते बात होगी। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक दे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही अजमईन। ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم لا أحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسي ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين نستغفر الله ونتوب إليك نستغفر الله ونتوب إليك نستغفر الله ونتوب إليك يا الله ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دیجئے يا الله ساری زندگی غفلتوں میں گزر گئی ہماری اس غفلتوں پر رحم فرمائیے اور اے اللہ ہمیں اپنی طرف انعامات نصیب فرما دیجئے یا اللہ آپ سے استعانت طلب کرنے والا ہر معاملے میں آپ سے مدد لینے والا بنا دیجئے یا اللہ ہمارے دلوں سے غفلت کے پردے دور فرما دیجئے یا اللہ آپ کے محبوب نے ہر موقع پر آپ سے مدد مانگنا سکھلایا ہے یا اللہ ہم یہ سبق بھول گئے ہیں ہمیں یہ سبق یاد کرا دیجئے یا اللہ پکا کرا دیجئے ہر معاملے میں آپ سے مدد لینے والا بنا دیجئے ہمارے دلوں سے یہ غفلت کب دور ہوگی یا اللہ آپ ہی دور فرما دیجئے یا اللہ ہر موقع پر آپ سے لینے والا بنا دیجئے ہر وقت ہم آپ سے مانگتے رہیں ایسی ہماری طبیعتیں بنا دیجئے یا اللہ مدد فرمائیے
या अल्लाह हमें हमारे नफ्सों के हवाले न कीजिए, या अल्लाह हमारा नफ्स तो अम्मारा है, हमें बुराई की तालीम देता है, या अल्लाह आप ही अपनी इज्जत पनाह में ले लीजिए, हमारे तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा दीजिए, कबीरा को भी माफ़ फरमा दीजिए और सारे कबीरा भी माफ़ फरमा दीजिए, हमें सच्ची तौबा नसीब फरमा दीजिए, तौबा नसूख नसीब फरमा दीजिए, या अल्लाह हमारी सत्तारी फरमा दीजिए, हमारी गिरफ्त न फरमाइए, हमारे जाहिर को भी बना दीजिए, हमारे बातिन को भी बना दीजिए, اللهم اجعل سريرتي خيرا من علانيتي واجعل علانيتي صالحة اللهم استر بسترك الجميل يا الله हमारे अंदर बिगाड़ पैदा हो चुका है, या अल्लाह हमारे दिलों में निफाक भरा हुआ है, या अल्लाह हमारे दिलों में हसद और कीना भरा हुआ है, या अल्लाह हमारे दिलों में अपने मुसलमान भाइयों की हकारत भरी हुई है, इस सारी गंदगियाँ हमारे दिलों में भरी हुई है, या अल्लाह ऐसे गंदे दिल में अब आपकी मोहब्बत कैसे आ सकती है, या अल्लाह आप अपने फजल से सारी नजासतें हमारे दिल की धो दीजिए, साफ कर दीजिए, पाक कर दीजिए, अपनी मोहब्बत से हमारे दिल को भर दीजिए, अपनी मारिफत से हमारे दिल को मुनव्वर फरमा दीजिए, हमें अपनी मोहब्बत कामिला से वाफिर हिस्सा नसीब फरमा दीजिए, जैसे आप अपने प्यारों को अपनी मोहब्बत से नवाजते हैं, या अल्लाह इसी तरह हम नालायकों को भी अपनी मोहब्बत कामिला से नवाज दीजिए, हमें भी अपने प्यारों में शामिल फरमा लीजिए, हम तो नाफरमानियाँ करके गुनाहों की नजाकतों में ऐसे लिखड़े हुए हैं या अल्लाह कि या अल्लाह हम जाहिरन आपसे बहुत दूर हो चुके हैं मगर आप तो करीब हैं, या अल्लाह आप तो अपना बनाने वाले हैं, या अल्लाह हमें अपना बना ही दीजिए, सारी गुनाहों की नजाकतों को धो दीजिए, हमारे दिल से गफलत के पर्दे धो दीजिए, हटा दीजिए या अल्लाह, और अपनी मोहब्बत कामिला से नवाज दीजिए, या अल्लाह अपने महबूब की सच्ची मोहब्बत अता फरमा दीजिए, अपने महबूब की कामिल इत्तिबा नसीब फरमा दीजिए, या अल्लाह सुन्नतों वाली हुजूर की मुबारक जिंदगी हमें नसीब फरमा दीजिए, हर सुन्नत पर पूरा अमल करने वाला बना दीजिए, या अल्लाह कोई सुन्नत हमसे न छूटे आपके महबूब की, ऐसी हमारी जिंदगी बना दीजिए, या अल्लाह आप ही बना सकते हैं, या अल्लाह हमें महरूम न फरमाइए, इत्तिबाए सुन्नत के सांचे में ढाल दीजिए, या अल्लाह महरूम न फरमाइए, या अल्लाह महरूम न फरमाइए, या अल्लाह कदम कदम पर हमारी दस्तगीरी फरमा दीजिए, हमारी तरबियत फरमा दीजिए, हमारी इस्लाह फरमा दीजिए, हमें हमारे नफ्सों के हवाले न कीजिए, اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، يا الله كتنے ہی لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے، سب کی نیک تمناؤں کو چاہیے حاجات کو پورا فرما دیجیے، سب کو اپنے محبوب و مقبول بندوں میں شامل فرما دیجیے، سب کے مسائل حل فرما دیجیے، دنیا کے بھی سارے مسئلے حل فرما دیجیے، آخرت کے سارے مسائل حل فرما دیجیے، آخرت کی لا فانی دولتیں عطا فرمائیے، اور دنیا میں بھی ہمارے ساتھ عافیت اور سلامتی اور عفو اور درگزر کا معاملہ فرما دیجیے، یا اللہ دنیا کی نعمتوں سے بھی مالا مال فرمائیے، اور آخرت کی نعمتوں سے بھی مالا مال فرمائیے، اور آخرت کی سزاؤں سے بچا لیجیے، دنیا میں ہر قسم کی ناگہانیوں سے بچا لیجیے، ہر قسم کے موذی امراض سے بچا لیجیے، ہر قسم کی بیماریوں سے ہماری پوری حفاظت فرمائیے، جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما دیجیے، ہر قسم کی بیماریوں سے ہم سب کو بچا لیجیے، یا اللہ اپنا تعلق نصیب فرما دیجیے، اپنا دھیان نصیب فرما دیجیے، یا اللہ جو قرضے میں مبتلا ہیں ان کے قرضے کی خلاصی کے غیب سے سود سے شکنے پیدا فرما دیجیے، اپنے خزانہ غیب سے ان کو اتنا عطا فرمائیے کہ یا اللہ ان کے سارے قرضے بھی ادا ہو جائیں، ان کی زندگی بھی خوشحال ہو جائے، ہر قسم کی بدحالی سے ہماری حفاظت فرمائیے، ہر قسم کی تنگی معاش سے ہماری حفاظت فرمائیے، ہمیں معاش کی تنگی سے یا اللہ پوری حفاظت فرمائیے، ہمیں رزق کی فراوانی عطا فرمائیے،
हलाल सैयद रिज वाफिर अता फरमाइए, या अल्लाह हमें महरूम न फरमाइए, कामिल आफियत कामिल सलामती अता फरमाइए, हर शर से बचा लीजिए, हर नाजहानी से बचा लीजिए। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन ज़वाल निअमतिक व तहव्वुल आफियतिक व फुजाअत निअमतिक व जमीअ सख़तिक। اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.